बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है वकार अहमद और आप देख रहे हैं पाक बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल। मोटरसाइकिल मैकेनिकल कोर्स की आज की हमारी ये 30वीं वीडियो है, जिसमें हम आपको बताएंगे कि कुछ बाइक्स में ये प्रॉब्लम होता है कि बाइक के अंदर पिक जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो जाती है। स्पेशली ओल्ड मॉडल की बात कर रहा हूँ, ओल्ड मॉडल में ये प्रॉब्लम ज़्यादा आती है। न्यू मॉडल्स में उनमें ये प्रॉब्लम आती है जो लोग वक्त पे ऑयल तब्दील नहीं करवाते, जिनकी बाइक बिल्कुल बेजान हो जाती है, थ्रॉटल देने से भी बाइक ना चले, उन दोस्तों के लिए ये वीडियो है। इस वीडियो में आप दोस्तों को ये कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी कि अगर आपकी बाइक की पिकअप डाउन है तो आपको क्या करना चाहिए, किस तरह आप मसला खुद ठीक कर सकते हैं। अक्सर दोस्त कहते हैं कि हमने बाइक के हेड के वाल भी रिप्लेस करवा लिए, हेड का काम भी करवाया, रिंग पिस्टन का काम भी करवाया, क्लच प्लेट्स भी डलवाई, तो उसके बावजूद बाइक की पिकअप जो है वो ठीक नहीं है। वो लोग मिस्टेक क्या करते हैं कि जब भी कभी भी बाइक बेजान हो जाए, पिकअप डाउन हो जाए, तो उस बाइक में प्रॉब्लम ये होता है कि बाइक की जो केम है वो इस जगह से घिस जाती है। जब इस जगह से केम घिस जाए तो हेड के जो वाल हैं वो प्रॉपर वर्किंग नहीं करते, और जब वाल्स प्रॉपर वर्किंग नहीं करेंगे तो बाइक की पिकअप डाउन हो जाएगी, बाइक बेजान हो जाएगी, बाइक बार बार बंद भी होती है कुछ सिचुएशन में। और ये केम डैमेज क्यों होती है कि आप ऑयल वक्त पे तब्दील ना करवाएं या फिर आप ट्यूनिंग वक्त पे ना करवाएं। टैपट मुसलसल ज़्यादा टाइट रहने की वजह से भी ये केम जो है यहाँ से डैमेज हो जाती है। अब यहाँ से अगर केम डैमेज हो जाए तो इसके अलावा भी इश्यूज़ होते हैं। कुछ दोस्त क्या करते हैं कि जब बाइक के इंजन से टैपट एडजस्ट करने के बावजूद आवाज़ आ रही हो तो टैपट वो ज़्यादा टाइट कर देते हैं, तो उस सूरत में भी ये केम यहाँ से डैमेज हो जाती है। जब बाइक के टैपट आप कर लें तो आवाज़ आती क्यों है? आवाज़ इस वजह से आती है कि जब केम का ये वाला बुश जो है, जिस जगह पे केम चलती है, ये ज़रूरत से ज़्यादा लूज़ हो जाए, लूज़ हो या टैपट आप प्रॉपर एडजस्ट कर लें तो आवाज़ ऐसे आएगी कि जैसे टैपट बाइक के लूज़ हैं, और टैपट आप ज़रूरत से ज़्यादा टाइट कर दें तो आवाज़ जो है वो ठीक हो जाती है। तो उस सूरत में ये जो केम का बुश है ये लगने वाला होता है। अगर केम जो है स्टैंडर्ड साइज़ में चल रही है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, हेड केम जो है वो आप रिप्लेस कर सकते हैं। ओवर साइज़ की केम होती है, थोड़ा सा साइज़ जो है इसका ओवर होता है स्टैंडर्ड साइज़ से। उसमें ये होता है कि आपको हेड का ये जो बुश है ये लगवाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप क्रॉनलिफान कंपनी की हेड की केम डाल दें तो आपके दोनों मसले जो हैं वो ठीक हो जाएंगे। एक तो नॉइस प्रॉब्लम आपकी बाइक का ठीक हो जाएगा, और दूसरा जो है आपकी बाइक में पिक का जो प्रॉब्लम है वो भी ठीक हो जाएगा। ये आप देखें, ये पहले वाली हेड केम है, यहाँ पे इस जगह पे आप कॉर्नर पे देखें तो आपको इस जगह पे ये रॉकर चलती है, ये वाली इतने एरिया में, और ये रॉकर चल के ये एरिया जो है डैमेज हो चुका है। अब ये एरिया डैमेज है और रॉकर जो है वो बिल्कुल ठीक है। तो सिर्फ़ और सिर्फ आप केम अगर यहाँ से ये तब्दील कर दें तो आपके दोनों मसले जो हैं वो ठीक हो जाएंगे। अब न्यू केम के अंदर बिल्कुल भी फ्री प्ले नहीं होती, ठीक है, बिल्कुल भी फ्री प्ले नहीं है। दोनों साइडों से आपने चेक कर लें। आपने अगर पहले से ही केम न्यू डाली हुई है क्रॉनलिफान कंपनी की तो फिर आप खरादिए से इसका बुश भी लगवा सकते हैं, तो मसला आपका फिर भी ठीक हो जाएगा। हेड असम्बल करने के हवाले से तो ऑलरेडी हमने वीडियो अपलोड की हुई है, तो इस वीडियो में तो हम आपको असम्बल करके नहीं दिखाएंगे। इससे पिछली वीडियोज़ में हमने ये असम्बलिंग का प्रोसेस जो है आपको कम्प्लीट दिखाया हुआ है। सिर्फ आपको यही बताना था कि अगर आपकी बाइक की पिकअप का प्रॉब्लम हो तो आपने हेड की केम जो है वो ज़रूर रिप्लेस करनी है, और हेड की केम जो है आप बग़ैर हेड खोले भी रिप्लेस कर सकते हैं। क्रॉनलिफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप क्राउन ई शॉप से भी परचेज़ कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको 15% डिस्काउंट चाहिए तो डिस्काउंट कोड वाली जगह पे आप लिखेंगे PBR 15 ऑफ, तो 15% डिस्काउंट भी मिल जाएगा। पाकिस्तान के किसी भी शहर में क्रॉनलिफान कंपनी की कोई भी प्रोडक्ट आप मंगवा सकते हैं। अब इसके अंदर फ्री प्ले जो है वो बिल्कुल ना होने के बराबर है। आपने फ्री प्ले ऐसे भी चेक कर सकते हैं और सीधा केम फिट करके भी आप चेक कर सकते हैं। अगर फ्री प्ले ज़्यादा हो तो आपने केम रिप्लेस कर देनी है, और अगर पिक पावर का इशू हो तो आपने केम की यहाँ से चेक कर लेना है कि ये डैमेज है या फिर ये डैमेज है, रॉकर डैमेज है। जो भी डैमेज है वो आप रिप्लेस करेंगे तो आपकी बाइक का मसला जो है वो ठीक हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।